तो गाइस आज हम जानने वाले 600 सीसी सेगमेंट में टॉप 3 बेस्ट सुपर बाइक जो आपका दिल चुरा लेगी। लेकिन आपकी फेवरेट बाइक आने पर वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट में आपके ड्रीम बाइक का नाम जरूर लिखना। तो नंबर 3 बेनेली 600i, इसके एक्स-शोरूम प्राइस है 6.56 लाख। नंबर 2 कावासाकी Z650, इसके एक्स-शोरूम प्राइस है 7.33 लाख। नंबर 1 होंडा CBR 650R, इसके एक्स-शोरूम प्राइस है 9.35 लाख।